चलो शुरू करते हैं। गुड मॉर्निंग कोलकाता। सुबह के 10 बज रहे हैं और सिटी पूरी तरह जाग चुका है। हम निकल पड़े हैं अपने पहले मिशन पे, जो कि है ब्रेकफास्ट। और कोलकाता आए हैं तो नाश्ता तो एकदम तगड़ा होना चाहिए ना। और ये देखो दक्षिणेश्वर टेम्पल का पहला व्यू, कितना शांत और खूबसूरत है। वो लाल और पीले रंग के आर्किटेक्चर, अमेजिंग, दिस इज अमेजिंग। हम पहुंचे हैं एक टूरिस्ट रिसेप्शन सेंटर पे और गेस व्हाट, यहाँ पे दक्षिणेश्वर टेम्पल के लिए फेरी टिकट्स मिल रही हैं। मतलब जहाँ हम जा नहीं पाए अब वहाँ फेरी से हुगली रिवर से व्यू कितना सुंदर है, पूरा सिटी स्काईलाइन दिख रहा है। हुगली रिवर सच में कोलकाता की लाइफलाइन है। और अब हमारे सामने आने वाला है कोलकाता का सबसे बड़ा आइकन, हावड़ा ब्रिज। बट इसे देखो, शाम की रोशनी में विक्टोरिया मेमोरियल ये मैजेस्टिक लग रहा है, बिल्कुल पोस्ट कार्ड। इससे अंदाजा लगाओ कि यहाँ की जो स्ट्रीट पैसेंजर ट्रैम है वो भी बेचारी ट्रैफिक में फंसी हुई है। ये सीन आपको सिर्फ कोलकाता में ही दिख सकता है।